किसानों, आज ना तो हमारे बीच में दीन बंधु सर छोटू राम, ना सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, ना चौधरी देवीलाल हैं, ना सरदार प्रकाश सिंह बादल हैं। आज जरूरत है इस देश के किसानों को, इस देश की लोकसभा में कोई आवाज बन करके अगर कोई गूंजे तो आज निगाहें जाती हैं तो अभय सिंह चौटाला जी आपकी तरफ जाती हैं।